एक नौजवान किसान ने अपने खेत में आलू की फसल काश्त की है। ये किसान हर सुबह अपनी फसल काटता है। वो अपने मैदान में सख्त मेहनत करता है। किसान आपके लिए बहुत मेहनत करता है, सिर्फ आपकी एक लाइक और सब्सक्राइब के लिए। ये हमारा नया जदीद स्टोरेज शेड है जो फसलों को महफूज रखेगा।